दोस्तों, कल रात मेरी नींद किसने उड़ा दी? अर्थक्वेक? नहीं, मेरे पति की स्नोरिंग। सच बताऊं, एक टाइम पे मुझे लगा कि रिक्टर स्केल ही टूट गया है। मैं डर के उठ गई, बच्चों को देखा और भागी। सोचा कोई भूकंप आया है। पर जब वापस आई तो सिर्फ वो थे और उनकी ऑर्केस्ट्रा चल रही थी। स्नोर की सराउंड साउंड। मैं तो कभी कभी सोचती हूँ एनडीआरएफ को बुलाऊं, क्योंकि ये नेचुरल डिजास्टर डेली आता है। और वो कहते हैं मैं तो नॉर्मल सो रहा था। नॉर्मल? भाई, अगर ये नॉर्मल है तो वोल्केनो क्या होता है? शादी के साइड इफेक्ट्स। फ्री में अर्थक्वेक स्टिमुलेटर मिलता है।